किसान साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है, बिहार में इलेक्शन के चलते लेबर बहुत कम आ रही है। अगर हम बड़ी हार्वेस्टर कंबाइन से कटाई करवाते हैं तो बिजाई में काफी समस्या आती है। भूसा वो काफी ज्यादा मात्रा में रह जाता है और जो सरकार है वह भी किसानों के पीछे पड़ी हुई है ताकि किसान पराली न जलाए। इसके लिए सरकार ने 100 किसानों के ऊपर अपना एक अधिकारी छोड़ रखा है। क्यों न ऐसी मशीन से हार्वेस्टिंग करवाई जाए जिससे पराली भी न फूकने पड़े और काम भी हाथ की कटाई के जैसा बने। हार्वेस्टर कंबाइन देख रही है अपने कश्मीर भाई के, जो गाँव कुंगड़ जिला भिवानी का रहने वाला है। अगर कोई आंसी के नजदीक का किसान साथी और इनसे हार्वेस्टिंग करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर इनका मोबाइल नंबर चलता रहेगा। भाई का व्यवहार भी बहुत अच्छा है और रिजनेबल प्राइस में कटाई करते हैं, मजबूरी का कोई फायदा नहीं उठाते। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा किसान भाइयों के साथ शेयर करें ताकि किसी किसान भाई को फायदा मिल सके और उनकी समय पर बिजाई हो सके।